मेरा नाम है प्रथा और आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत टेस्टी मोनिको सैंडविच। तो मुझे अभी बहुत जोर की भूख लगी, तो अब जल्दी जल्दी स्टार्ट करते हैं। मोनिको सैंडविच बनाने के लिए हमने लिए है पहले आलू, धनिया, सॉल्ट, चाट मसाला, चिली फ्लेक्स, मेरा फेवरेट केचप और सेजवान चटनी। आप चाहे तो ग्रीन चटनी भी ले सकते हैं। मोनिको सैंडविच बनाने के लिए मैंने ये सामान लिया है। स्टार्ट करता है। तो अभी हम आलू को काट देते हैं अच्छे से। ये मेरे से नहीं होगा, ये मम्मा से होगा। तो गाइस, आलू को काटने के मेरा हाथ ना कट जाए तो थोड़ा ध्यान से करूँगी। ये कितना मिनी पोटैटो है। तो मैंने अभी आलू को काट दिया, तो अब हम इसको मैश कर देंगे। हो रहा भी नहीं है, कभी नहीं हो जाएगा। तो मैंने इसको अच्छे से मैश कर लिया, देख सकते हैं आप। यहाँ पे हमारा आलू अच्छे से मैश हो गया है, इसको हम साइड में रख देते हैं। तो हम इसको प्याज को दो भाग में कर देते हैं। तो हम प्याज को चॉपर में डाल देते हैं। मैंने प्याज चॉपर में ले ली, तो हम बारीक बारीक प्याज चॉप करते हैं। तो हमने प्याज देखो बारीक बारीक काट दी और हम इसको आलू में डाल देंगे। तो मैंने देखो प्याज को आलू के अंदर डाल दिया, तो हम थोड़ा सा डालेंगे नमक और चाट मसाला और चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स हम थोड़ा सा डालेंगे और हम थोड़ा सा डाल देंगे धनिया। तो हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर हम इसको टेस्ट करेंगे कैसा बना। मुझे तो अभी से खाने का मन कर रहा है। अब उसे चम्मच से मिक्स नहीं आ रहा, तो मैंने हाथ अच्छे से हैंड वॉश से धोए थे, तो हम इससे करेंगे। अजीब फील हो रहा है। हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे, फिर टेस्ट करेंगे कैसा। फटाफट से बन गया। मुझे तो बहुत भूख लगी। कब बनेगा, कब हम खाएंगे, कब मेरी दीदी ट्यूशन से आएगी। तो मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया, आप देख सकते हैं। और मैंने इसको टेस्ट किया, तो बहुत ही अच्छा बन रहा था। मुझे खाने का और मन कर रहा है कि पूरा का पूरा खा लूँ। पूरा नहीं खाऊंगी क्योंकि मुझे सैंडविच भी बनाना है। तो हम बनाना शुरू करते हैं। और तो मैंने यहाँ पे मोनिको बिस्किट ले लिया। आप चाहे तो क्रैक जेक भी ले सकते हैं। तो इसको हम भी ओपन कर देते हैं। मैंने लिए मोनिको बिस्किट और यहाँ पे मैंने लिए सेब। यहाँ पे मैंने लिए है बिस्किट और यहाँ पे मैंने लिए है नमकीन। बिस्किट तो हम बिस्किट के साइड की छोटी छोटी लड्डू बनाएंगे। तो हम मोनिको बिस्किट के ऊपर लगाएंगे सेजवान चटनी। तो हम इसको अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। ओके, तो अब इसको हम तो अभी मैं इसको यहाँ पे रखूँगी। मोनिको बिस्किट की साइड से हम छोटी छोटी टिक्के बनाएंगे। तो हमने आलू के मसाले को है ना मोनिको बिस्किट के ऊपर रख दिए। और मोनिको बिस्किट लेंगे, उसको ऐसे रख देंगे।
बर्गर की तरह सैंडविच की तरह बना दिया। हम इसको सॉस में किनारे किनारे पर थोड़ा सा डिप करेंगे। मुझे तो अभी से खाने का मन हो रहा है। तो देख सकते हैं हमने यहाँ पे किनारे किनारे पर सॉस लगा दिया। इनके अंदर धनिया ऐड किए तो इसको भी हम ऐसे लगा देंगे। तो देख सकते हैं कितना सुंदर और यम्मी लग रहा है। देख सकते हैं मैंने सारे बना दिए। आपको भी कभी भूख लगे तो ये ट्राई कीजिएगा और मुझे ये बहुत पसंद है। चलो थोड़ा सा चेक करते हैं। सुपर डुपर है। तो आपको भी ये रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक से सब्सक्राइब करना। बाय।